नमस्कार दोस्तों, बिट्टू किचन में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, रसमलाई तो हम सभी को पसंद है ही बहुत ज़्यादा, और अगर वो रसमलाई घर पर बन जाए तो फिर क्या बात है। तो फ्रेंड्स, आज हम सेम मार्केट वाली रसमलाई बनाएंगे घर पे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। मैंने लिए हैं ये 12 पीस रसगुल्ले। ये एकदम सॉफ्ट वाले रसगुल्ले हैं। रसगुल्ले की वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप आई बटन को क्लिक करके देख सकते हैं। थोड़े से बादाम और 1 कप चीनी, थोड़े से पिस्ता, लेमन लिक्विड येलो कलर, 4-5 इलायची को मैंने कूट कर ले लिया है, आप इसका पाउडर भी ले सकते हैं, और 1 लीटर फुल क्रीम दूध। सबसे पहले फ्रेंड्स, हम दूध को गैस पर रख के अच्छा सा बॉईल आने देंगे। दूध में एक अच्छा सा बॉईल आ चुका है और इसे हम चलाते हुए 10-15 मिनट तक और अच्छे से पका लेंगे, जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा नहीं हो जाता है। फ्रेंड्स, मैंने 15 मिनट तक दूध को अच्छे से बॉईल कर लिया है, ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया। अब मैं इसमें ये लेमन कलर मिला रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपके पास ये कलर हो तो आप मिलाइए, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। और इसकी जगह पे अगर आपके पास केसर है तो आप केसर भी डाल सकते हैं, उससे भी एक अच्छा सा कलर आ जाता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ इलायची जो मैंने कूट कर रखी हुई थी, और डालेंगे चीनी। ये मैंने 100 ग्राम के करीब चीनी ली है। थोड़े से बादाम और थोड़े से पिस्ता। थोड़े से बादाम पिस्ता मैंने बचा के रख लिए हैं गार्निश करने के लिए। इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे। फ्रेंड्स, अब आपको कंटिन्यू चलाना है, क्योंकि चीनी हमारी जल जाएगी अगर हम चलाएंगे नहीं। चीनी को मेल्ट होने तक हमें बराबर चलाते रहना है, जब तक हमारी चीनी मेल्ट नहीं हो जाती है। इसे आप 5-7 मिनट के लिए थोड़ा सा और पका लीजिएगा। पाँच मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स, चीनी भी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे रसगुल्ले, जिसका मैंने पूरा जूस निकाल के रखा हुआ था। सारे रसगुल्ले हम इस दूध में ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, रसगुल्ले डालते ही हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अगर हमने गैस का फ्लेम ऑफ नहीं किया तो जो रसगुल्ले हैं हमारे ज़्यादा गल जाएंगे और टूट जाएंगे। इसे हम कवर करके 1 से 2 घंटे तक रूम टेम्परेचर पर रखकर ठंडा कर लेंगे। आप 1 घंटे के लिए फ्रिज में रखकर भी ठंडा कर सकते हैं। फ्रेंड्स, रसमलाई हमारी बनकर के बिल्कुल रेडी है, आप इसे सर्व कीजिए। अब हमने एक सर्विंग प्लेट ले ली है और इसमें हम अपनी रसमलाई सर्व करेंगे। गार्निश करेंगे थोड़े से पिस्ता और बादाम के साथ में। फ्रेंड्स, ये रसमलाई बन करके बिल्कुल रेडी है और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनी है और बहुत ही यम्मी। तो आप भी ऐसी ही रसमलाई अपने घर पर बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। बस आपके रसगुल्ले एकदम सॉफ्ट वाले होने चाहिए। रसगुल्ले की रेसिपी मेरे चैनल पे पहले से पड़ी है, आप चेकआउट कर लीजिएगा और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर करें। साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।